गले को सीधा किया, दाहिनी नासिका को बंद करके बाएं नासिका से धीरे धीरे सांस को बाहर छोड़ दीजिए। एक बार फिर सुप्रभातम मित्रों, नमस्ते। मैं आलोक कुमार पटवा आज आप सबके समक्ष उपस्थित हूँ एक बहुत ही उत्तम प्राणायाम को लेकर के, और उस प्राणायाम का नाम है उज्जाई प्राणायाम। आज के इस प्राणायाम के सत्र में हम आप जानेंगे कि उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास कैसे किया जाता है। तो उज्जाई प्राणायाम के अभ्यास के लिए सबसे पहले किसी भी आसन में सुखपूर्वक बैठ जाएं। वह आसन आपका सिद्धासन, स्वस्तिकासन, पद्मासन या वज्रासन हो सकता है, या कि आप बिल्कुल फलती मारकर बैठ जाएं। सुखद स्थिति में आपका सुखासन हो सकता है। तो बैठने के पश्चात आपका कमर, रीढ़ की हड्डी, गर्दन और सिर बिल्कुल एक लाइन में हो, सीधा हो। अब हम जानते हैं इस आसन को करने की विधि क्या होती है। तो इसके लिए मुख को बंद करके गले का संकोच करते हुए दोनों नासा छिद्रों से घर्षण करते हुए गले में सांसों को अंदर भरते हैं। ये हुई इसके करने की विधि। अब हम देखते हैं कैसे किया जाता है। तो चलिए प्रारंभ करते हैं इसका प्रैक्टिकल सेशन। तो मुख को हमने बंद किया, गले का संकोच किया, हल्का सा पीछे किया और दोनों नासा छिद्रों से घर्षण करते हुए धीरे धीरे सांसों को अंदर इनटेक करेंगे, ब्रीद इन करेंगे। कैसे? और जालंधर बंध लगा लेंगे, ठुड्डी को कंठकोट से लगा लेंगे। यथाशक्ति यथा सामर्थ्य सांसों को अंदर भरने के पश्चात दाहिनी नासिका को बंद करके बाएं नासिका से धीरे धीरे सांसों को बाहर छोड़ देते हैं, रेचक कर देते हैं। फिर से अभ्यास करते हैं। गले को सीधा किया, दाहिनी नासिका को बंद करके बाएं नासिका से धीरे धीरे सांस को बाहर छोड़ दीजिए। एक बार फिर गले को सीधा करके दाहिनी नासिका को बंद करके बाएं नासिका से धीरे धीरे सांसों को बाहर छोड़ दीजिए। तो इस प्रकार से देखा कि उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास कैसे किया जाता है। अब आशा है कि आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे कि उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास कैसे किया जाए। यदि यह वीडियो आप लोगों को अच्छी लगे, यदि आपको तनिक भी समझ में आया हो, यदि आप इस वीडियो से थोड़ा सा भी सीख पाए हों कि उज्जाई प्राणायाम का अभ्यास कैसे किया जाता है, तो इस वीडियो को आप अधिक से अधिक लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और जितना अधिक से अधिक हो सके इस वीडियो को अपने मित्रों तक फेसबुक ग्रुप में, व्हाट्सएप ग्रुप में फॉरवर्ड कीजिएगा, अग्रेसित कीजिएगा। पुनः किसी वीडियो में आप लोगों के साथ पुनः भेंट होगी। तब तक के लिए शुभ प्रभातम।